हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करते हैं पान से होने वाले फ़ायदों के बारे में। अक्सर हम पान मुंह का स्वाद बदलने के लिए खाते हैं, लेकिन इसमें मौजूद कैल्शियम और ऑक्सीडेंट कई तरह की हेल्थ प्रॉब्लम्स को भी ठीक करने में मददगार होते हैं। पान को तंबाकू, चूना, सुपारी, गुलकंद और नशीले पदार्थों के साथ खाने से यह हेल्थ को नुकसान भी पहुंचा सकता है। इसे केवल लौंग, इलायची के साथ खाना फायदेमंद होता है। सिर दर्द, पान के पत्तों का पेस्ट माथे पर लगाएं, सूखने पर धो लें। इसमें मौजूद एनाल्जेसिक तत्व सिर दर्द से राहत दिलाता है। मुंह के छाले, पान के रस को देसी घी में मिलाकर दिन में 3-4 बार छालों पर लगाएं, जल्दी राहत मिलेगी। खांसी से राहत, पान में अजवाइन या लौंग डालकर चबाने से खांसी में आराम मिलता है। कब्ज में राहत, 1 चम्मच नींबू का रस और 1 चम्मच पान का रस मिलाकर पीने से कब्ज की प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। सुधरेगा डाइजेशन, खाना खाने के बाद पान खाने से लार बनाने वाली ग्रंथियां एक्टिव हो जाती हैं। इससे डाइजेशन बेहतर होता है। हड्डियां बनाए मजबूत, पान में कैल्शियम की मात्रा भरपूर पाई जाती है। इसे लौंग, इलायची के साथ खाने से हड्डियां और भी ज़्यादा मजबूत हो जाती हैं। मसूड़ों की सूजन, पान में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है। इसे खाने से मसूड़ों की सूजन और दर्द दूर होता है। हेल्दी स्किन, पान के पत्ते में एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होते हैं। इसे खाने से स्किन पर झुर्रियाँ, पिंपल्स और इन्फेक्शन नहीं होता है। कफ की प्रॉब्लम, 1 चम्मच शहद में आधा चम्मच पान का रस मिलाकर पिए, कफ की समस्या दूर हो जाएगी। बॉडी को दे ठंडक, पान के रस में कूलिंग क्रिस्टल पाए जाते हैं। इसका शरबत बनाकर पीने से बॉडी को ठंडक मिलती है। तो दोस्तों, ये थी कुछ जानकारी कि पान किस तरह से आपकी बीमारियों में मदद करता है, इसके क्या क्या फ़ायदे हैं। आगे भी हमारी इसी तरह की जानकारियों के लिए हमारे इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें। धन्यवाद।